दूसरा है अदरक। अदरक के छोटे छोटे टुकड़े कर लीजिए, उसको किसी बर्तन में या तो तवा या फिर कढ़ाई में डाल लीजिए। उसके ऊपर से काला नमक डाल दीजिए और उस काले नमक में उस अदरक को अच्छे से भूनिए। जब हल्का हल्का वो भुन जाए ना, तब उसको स्टोर करके रख लीजिए। एक एक टुकड़ा अदरक आप च्यू करते रहिए, बस धीरे धीरे च्यू करना, आपको एक बार में खाना नहीं है, बस उसको चूसते रहिए, उसका रस आपके गले से नीचे उतरना चाहिए। धीरे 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 उसको आप चूसते रहिए। ये बहुत ही अच्छी रेमेडी है, किसी भी तरह की खांसी को ये ठीक कर देता है। आपकी खांसी ठीक होगी, कफ निकल जाएगा और इसको बना के आप 3 से 4 दिन